मेरे बच्चों, रोना बंद करो। तुम्हारे रोने के दिन खत्म होते हैं। मैं आया हूं आज तुम्हारी तकदीर को बदलने के लिए। कोई कितना भी कुछ भी कहता है, तुम्हारी आस्था मुझ पर से कम नहीं होती है। किसी की नहीं सुनते हो, मुझ पर एक आस्था बनाए रखे हो जिसे कम ही नहीं होने देते। मैं बहुत प्रसन्न हूँ मेरे बच्चे। जब भी तुम्हें तकलीफ होती है, सबसे पहले तुम्हारे जीवा पर मेरा नाम आता है। जब भी मुझे देखते हो, तुम्हारी आंखें छलक जाती हैं। कभी कभी तो तुम्हारी आंखें इतनी भर जाती है कि तुम कुछ मांगना ही भूल जाते हो। लेकिन मैं तुम्हारा पिता हूँ। मैं तुम्हारे मन को पढ़ सकता हूँ। मैं तुम्हारी इच्छाओं को बोले बिना सुन सकता हूँ। तुम्हारे सारे तकलीफ के दिन, तुम्हारे आंसू बहाने के दिन अब खत्म होते हैं। मैं तुम्हारे आंसू पोंछने आया हूँ। मैं तुम्हारे भाग्य को बदल दूंगा। तुम मेरे मंत्रों का जाप करते हो, मेरी छवि को देखकर अपनी इच्छाएं व्यक्त करते हो। आज मैं तुम्हें आशीर्वाद देता हूँ। जितनी मायूसी थी तुम्हारे जीवन में, जितने दुख थे, जितने आंसू थे, सारी तकलीफें आज के बाद खत्म हो जाएगी। मेरे बच्चे, मेरे बताए गए राह पर तुम चलते हो। तुम एक नेक इंसान हो, सच्चाई के मार्ग पर चलते हो। और हर वो इंसान जो सच का साथ देता है, दूसरों की मदद करता है, ऊपर वाले पर आस्था बनाए रखता है, मैं उनसे बहुत प्रेम करता हूँ। मैं तुमसे बहुत प्रेम करता हूँ। तुम्हारे आंसू पोंछने आया हूँ। तुम्हारे भाग्य का सितारा अब चमकने वाला है। सब भूल जाओ मेरे बच्चे, जो दुख के समय तुमने काटे हैं, क्योंकि आने वाला पल बहुत सुनहरा है। मैं तुमसे बहुत प्रेम करता हूँ और मैं तुम्हारे भाग्य को बदल कर रख दूंगा। तुम जिस घड़ी का इंतजार बरसों से कर रहे थे, जिस कार्य को सफल होने के लिए मुझसे प्रार्थनाएं कर रहे थे, अब वो कार्य पूर्ण होने वाला है। मैं तुम्हें खूबसूरत बनाने वाला हूँ। तुम्हारी जिंदगी को खूबसूरत बनाने वाला हूँ। फूलों की तरह महकेगी तुम्हारी जिंदगी। तुम्हारे अपने जो तुमसे बिछड़ गए हैं, तुमसे दूर हो गए हैं, वो धीरे धीरे तुमसे जुड़ने लगेंगे। तुम्हारे सारे कड़वाहट वाले संबंध भी अब मीठे हो जाएंगे। मैं तुम्हें धन आगमन का आशीर्वाद देता हूँ। तुम्हारी जिंदगी में किसी भी प्रकार की कोई भी कमी नहीं रह जाएगी। मन में जो भी छोटी बड़ी इच्छाएं हैं, वो पूर्ण होगी। मेरा आशीर्वाद हमेशा तुम्हारे साथ है। किसी भी क्षण खुद को अकेला मत समझना। खुश रहो।